नमस्कार दर्शक बंधु गाँ हांडीशाला को आपण मानकु बहुत बहुत स्वागत। आज मु प्रस्तुत करी सपुरी खटा। से मु सपुरी गोटे फाड़ नहीं ताकू ये छोट छोट खंड करके काटी देछि। एडा मु आचार मसला नहीं। आचार मसला रे मु मेथी जुआणी पानमधुरी जीरा सोरिष ताकू भाजिकी गुंड करके रखिछि। एडा नड़िया कोरा नहीं। एडे फुटण सुखिला लंका भूसंग पत्र नहीं। लूण हाफ चामच लंका गुंड हाफ चामच हल्दी चामच हाफ चामच नहीं। गुड़ ये मु 2 चामच नहीं। अदा रसुन रा छेचा गोटे चामच नहीं। हेंगु सोरिष तेल नहीं। प्रस्तुति प्रणाली देखिबा। एबे मु कढ़ई गरम करी नहीं। सोरिष तेल मु एबे दउची। एबे मो फुटण सुखिला लंका भूसंग पत्र दे देछि। एबे फुटण फुटी गलानी। एबे मो हेंगु दे दोछि। अदा रसुन रा छेचा दे दोछि। एबे हमें ताको एमते हल्का भाजी दबा। देखंतु अदा रसुन एबे हल्का भाजी हो गलानी। एबे मु सपुरी के दे दोछि। एबे मु हलदी लंका गुंड और लूण दे दोछि। ताको एमती 2 मिनिट भल भाव भाजी देबे। देखंतु एबे मु धीमा आंच रे 2 मिनिट ताको भाजिला परे ए भली दर सिजा हो जाई सपुरी। एबे मु गोटे गिना पानी दे दोछि। पानी देला परे मु ताको घोड़े दोछि सिझिया पाई। एबे 2 मिनिट हो गलानी। एबे घोड़नी खोली देखिया। देखंतु एबे हमर सपुरी पूरा सिझी आसलानी। एबे मु गुड़ दे दोछि। नड़िया कोरा दे दोछि। गुड़ नड़िया कोरा दे सारा परे ताकू भल भाव मिक्स कर देबे। मिक्स कर देके ताकू गोटे मिनिट पे एमती फुटिया पे छाड़ी देबे। सपुरी पूरा सिझी गला परे गुड़ देबे, नले मीठा पड़िले सपुरी सिझिबनी। देखंतु एबे गोटे मिनिट हो गलानी। गुड़ नड़िया कोरा भल भाव मिसी गलानी। एबे मु गैस बंद कर दोछि। गैस बंद कर सारा परे मु एबे आचार मसला दे दोछि। आचार मसलाटा खट्टा हो सारा परे पछ बेलू देबे, नले पिता लागिवो फुटी गले। देखंतु एबे हमर प्रस्तुत हो जाइछि गरमा गरम सपुरी खट्टा। याकू खेचुड़ी सहित फ्राइड राइस सहित प्लेन राइस सहित खाई परिवे। खाइले बहुत टेस्ट लगी थाए। घरे निश्चिंत ट्राए करंतु। मो चैनल गाँ हांडीशाला को लाइक शेयर सब्सक्राइब करंतु। धन्यवाद।